फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद हमज़ा और मैं वेलकम करता हूं अपने पेज खान टेक। तो दोस्तों, मैं आज लाया हूं आपके लिए एक बहुत ही अमेजिंग फीचर ऐप जो बहुत ही अमेजिंग है। इसका नाम है ज़ेड, जिसमें आप वॉलपेपर, रिंगटोन, लाइव वॉलपेपर वगैरह वगैरह गेम्स वगैरह देख सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे पेज को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा और कमेंट कर दीजिएगा आप लोग इस पर। और दोस्तों, इसके अलावा अगर आपको मेरी जो भी हेल्प चाहिए, हेल्थ के हिसाब से या और किसी भी मतलब में इंफॉर्मेशन चाहिए, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं इसमें, ठीक है। तो दोस्तों, बगैर किसी टाइम वेस्ट किए आइए चलते हैं वीडियो शुरू करने जाने। तो देखिए दोस्तों, हम आए यहाँ पे प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में आने के बाद हमने सर्च किया ज़ेड, ZEDGE, ज़ेड सर्च करने के बाद इसको सर्च कर देते हैं और देखते हैं दोस्तों। हम आपको बताते हैं ज़ेड डाउनलोड करने का तरीका। दोस्तों आइए, इसमें से आप देखेंगे तो बहुत सारे होंगे। ज़ेड कंपेनियन, टिप्स और ज़ेड रिंगटोन्स हैं, ज़ेड माइक्रोसॉफ्ट एज वगैरह वगैरह। इसमें से सबसे ऊपर वाला था हमारा ज़ेड कंपेनियन। इस पर आते हैं, वो मैंने पहले से डाउनलोड किया, तो मैं आपको दिखाता हूँ। आइए ये देखिए ज़ेड, ये पर्पल कलर का ज़ेड होगा, फिर डी का कंप्लेंट होगा। तो आइए दिखाते हैं कि हमको कैसे इस पर आप वॉलपेपर डाउनलोड कर सकते हैं, रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं रिंगटोन, वॉलपेपर, गेम्स डाउनलोड कर सकते हैं और इसी के साथ साथ वीडियो वॉलपेपर। तो हम आते हैं वॉलपेपर्स पे। वॉलपेपर्स में आने के बाद थोड़ी बहुत यहाँ पर सेटिंग होती है। गाइस, मैं आपसे ये कहना चाह रहा था कि आप ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और हमारी वीडियो का जो लाइक टारगेट है वो स्टार्टिंग में 600 लाइक टारगेट है। तो आप उसको टारगेट को प्लीज़ इंश्योर करिएगा। तो दोस्तों, इसके साथ ही हम वॉलपेपर पाते हैं, उसके कैटेगरी पे आते हैं। तो हम इस पर ये तमाम चीज़ें मिलती हैं हमें। बैक टू स्कूल, क्वेट्स, बर्थडे, स्पेस, फ्लावर्स, कैटेगरीज, एनिमल्स, एनिमे, बॉलीवुड, लोगोस, कार्ड्स, व्हीकल, डिज़ाइन, ड्राइंग्स, एंटरटेनमेंट, फनी, गेम्स, हॉलीडेज, लव, म्यूजिक, नेचर वगैरह वगैरह। तो देखिए, अगर आपको बर्थडे के कोई वॉलपेपर चाहिए तो आप बर्थडे पे क्लिक करके अपना वॉलपेपर ले सकते हैं। और अगर आपको फ्यूचर जैसे इन सब से हट के अगर आपको कोई वॉलपेपर चाहिए तो आप फ्यूचर पे आ सकते हैं जी। तो फ्यूचर पे आने के बाद हम देखते हैं बाकी वॉलपेपर जिसमें अभी तक डाउनलोडिंग चल रही है। फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा ऐप है। इसके अलावा भी बहुत से ऐप ऐसे होते हैं जिसमें आपको बहुत फर्क होगा, बहुत ऐसे डिफ़िकल्ट हो जाएगा मोबाइल। और इसके अलावा भी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। फ्रेंड्स, ये देखें, इस पर वॉलपेपर्स हैं, वीडियो वॉलपेपर, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, बेल आइकन, गेम्स हैं और जो बाकी हम सेव करते हैं चीज़ें, सेटिंग वगैरह में आगे। तो ऑन करने में तो थोड़ा सा टाइम लगता है फ्रेंड्स, क्योंकि आप पहली बार इसको ओपन करते हैं